Hello everyone, this is Shayan from Edunir, and today in this video we'll be discussing one LR question which is quite typical to IBPS or SBIPO paper. So we'll be discussing this entire LR question. We'll try to solve it part by part, and we will try to understand how to approach these kind of questions when you're facing them in the mains paper. So aaj is session kafi interesting sa hone wala hai. Main बहुत आईसे से पढ़ाऊंगा, आईसे से समझाऊंगा, ताकि आप लोग को समझ में आ जाए कि एक एक पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन को कैसे फेच करना है, कब फेच करना है, और उसी इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे कौन सा केस एलिमिनेट करना है या फिर कौन से केस को रखना है. ठीक है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग ये सेशन होने वाला है. और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगता है, डू लाइक एंड डू सब्सक्राइब टू आवर चैनल, बिकॉज दिस इज जस्ट द डे वन ऑफ आवर LRDI मैराथन सीरीज. We'll be coming up with more and more LRDI questions. We'll be coming up more and more logical reasoning and data interpretation questions, which is one of the most important section of your IBPS paper or SBI paper. So without a delay, let's look at the question. Okay. Yeah. So I hope you can see the screen. Okay. So the first question, as in the data set, is there are 10 numbers, 10 boxes numbered as 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. They're arranged in two rows, one above the other. Okay. They're arranged in two rows, one above the other. Okay. That's given. So which means that they're arranged in something like this. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Right. Now the boxes 1, 2, 5. Are in row 1 and rest in row 2, which is below row 1. So which means that this is nothing but row 2 and this is nothing but row 1, and it is actually 1, 2, 3, 4, 5, and the boxes are arranged in increasing order of number given to them. So which means that it is actually 1, 2, 5 and then 6 to 10. So this would be 6, 7, 8, 9 and 10. So this is basically the arrangement of the boxes. Like the box number 1 is placed at the extreme left of row 1 and the box number 2, so on. So which means that this is the diagram that we have drawn. So box 1 is at the extreme left and box 5 at the extreme right of the row 1. Again, in box in row 2, box number 6 is placed at the extreme left of row 2 and so on. Each box contains a certain number of bamboo sticks and iron rods. Okay. So the variable is bamboo sticks and iron rods, right? These are the two variables. At least one iron rods is present in each box. Okay, so at least one iron box is present in each box. So I'll be denoting sticks by S and I'll be denoting rods by R. Okay, no box contain only one item. So there must be more than two items. So there must be more than two items. So greater than equal to 2. Greater than equal to 2. Greater than equal to 2. तो कोई भी बॉक्स में सिर्फ एक आइटम नहीं है, दो है या फिर दो से ज्यादा है. ठीक है, ये बोला गया. Now the length of each bamboo stick is 12 meter. So the length of each bamboo stick is 12 meter and the length of the iron rod is 20 meter. So the data at first is given कि stick का length है 12, rods का length है 20. Right. Next, go to the next data. There, it says that assume that all the boxes are facing the north direction. So all the boxes are facing in this direction, be it row 1 or be it row 2, right? So let us try to move to the other slide so that I can explain you the solution. Okay, so this is the entire set of data that is given to us, and I have exactly given it out here so that you can see it and also see my solution as I'm progressing with the data set. ठीक है, so जैसे कि हम लोग को बोला गया था, 5 boxes in row 1, 5 boxes in row 2, this is numbered as 1, 2, 3, 4, 5, and this is numbered as 6, 7, 8, 9, 10. ठीक है, so this is basically row 1 and this is basically row 2, which is below row 1. ठीक है, okay, now let us move to the data set. Box 8 has length 64 meter. So box 8 has a length of 64
4 meter. ठीक है, नाउ टेल मी आफ्टर लुकिंग इन टू दिस डेटा वॉट डज एग्जैक्टली स्ट्राइक टू यू कि एग्जैक्टली क्या क्या स्ट्राइक होना चाहिए, 64 कैसे बनाया जाए, 64 में क्या होगा, स्टिक होगा और रॉड होगा, राइट? तो ये स्टिक और रॉड मिला के कैसे 64 बनाया जाएगा. नाउ इट इज सेड दैट देयर इज एट लीस्ट वन रॉड इन ईच बॉक्स. तो और एक रॉड का लेंथ कितना है, 20. तो मतलब क्या 64 सिर्फ रॉड से बनाया जा सकता है? ऑब्वियसली नहीं, क्योंकि 64 है, राइट? अगर सिर्फ रॉड रहता तो 20 होता, 40 होता, 60 होता, 80 होता, या फिर 100 होता, कुछ भी हो जाता. बट इट विल बी मल्टीपल ऑफ 20. बट अगर 64 है तो मतलब ये मल्टीपल ऑफ 20 नहीं है. तो मतलब कहीं ना कहीं ये यहाँ पर एक और एक से ज्यादा स्टिक्स मौजूद है, तभी ये 64 होगा, राइट? नाउ लेट अस ट्राई टू डीफ्रेगमेंटेड एंड ट्राई टू फिगर आउट 64 कैसे बन सकता है. नाउ 64 इज बेसिकली मेड अप ऑफ टू थिंग्स, स्टिक्स एंड रॉड्स. नाउ स्टिक्स का 12 मीटर है, रॉड्स का 20 मीटर है. अगर 12 लेके चलोगे तो थोड़ा दिक्कत होगा. क्यों दिक्कत होगा मैं आगे बताता हूँ. मैं रॉड लेके चलता हूँ, अगर रॉड रहता है, अगर एक भी रॉड रहता है तो उसका लेंथ क्या होगा, 20. दो रहता है तो 40, सिक्स रहता है, थ्री रहता है तो 60. तो अगर ये मेरा तीन पॉसिबिलिटी हो सकता है, 80 तो पॉसिबिलिटी नहीं होगा क्योंकि 64 ही है, राइट? 80 मेरा पॉसिबिलिटी हो ही नहीं सकता है, समझ में आया? तो लेट मी इरेज दिस 80 वाला एंड लेट मी इरेज दिस वन आल्सो. ओके, तो अगर मेरे पास 60 है, 60 लेंथ ऑफ रॉड है, टोटल लेंथ ऑफ द रॉड अगर 60 है, तो ये कितना होना चाहिए, 4. ये कितना होना चाहिए, अगर 40 होता है तो ये 24 और ये 44, राइट? तो मतलब ये मेरा रॉड्स है, ये मेरा स्टिक्स है, ठीक है? ये जो टोटल है ये मेरा स्टिक्स है, और ये जो है ये मेरा थ्री डिफरेंट केसेस ऑफ रॉड्स. नाउ अगर ये 60 है, अगर रॉड्स का टोटल लेंथ 60 है, तो स्टिक्स का लेंथ 4 होना पड़ेगा. बट 4 तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि मिनिमम लेंथ क्या है, 12. तो ये वाला केस पॉसिबल ही नहीं है मेरे पास, तो ये वाला केस आउट हो जाएगा. नेक्स्ट, अगर मेरा रॉड का लेंथ 20 है, मतलब एक ही रॉड है, तो स्टिक्स का लेंथ क्या होना चाहिए, 44 होना चाहिए. बट क्या 44 12 का मल्टीपल है, मल्टीपल नहीं है, तो मतलब ये भी नहीं होगा. तो बचा कौन सा वाला है, 40 और 24. तो 40 और 24, राइट? 40 मतलब दो रॉड, 24 मतलब दो स्टिक्स. तो ये ही मेरा एक ही सोल्यूशन है 64 के लिए, कि 64 अगर होता है तो मेरा दो रॉड रहेगा और दो स्टिक रहने वाला है, ठीक है? आशा करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आया होगा, राइट? तो आगे जितना भी लेंथ दिया रहेगा या जो भी हम लोग कैलकुलेट करेंगे, तो ऐसे ही इसी हिसाब से हम लोग कैलकुलेट करेंगे, ठीक है? सो दिस इज बेसिकली मैथमेटिकल काइंड ऑफ अ बेस्ड ऑफ अ एलआर क्वेश्चन. सो आई विल बी राइटिंग दिस ओवर हियर. सो बेसिकली बॉक्स 8 में क्या हो जाएगा, टू रॉड्स हो जाएगा और टू स्टिक्स हो जाएगा, ठीक है? तो ये मेरा हो गया. अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं. देयर इज वन बॉक्स बिटवीन बॉक्स 8 एंड ब्लू बॉक्स, ठीक है? तो बॉक्स 8 एंड ब्लू बॉक्स, तो ब्लू बॉक्स इधर हो सकता है, क्वाइट पॉसिबल. अच्छा, और एक पॉसिबिलिटी क्या रह सकता है, वो भी मैं देख लेता हूं. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. तो अगर ये मेरा 8वां नंबर है, जो कि मेरा 64 मीटर है, तो ब्लू बॉक्स मेरा इधर होगा, राइट? सो 8 नंबर बॉक्स में क्या है मेरा, टू रॉड है और टू स्टिक्स है. तो मैंने दूसरा केस भी बना लिया, ठीक है? दोनों केस हम लोग एक साथ करेंगे, और जब देखेंगे दूसरा केस या पहला केस कोई भी एलिमिनेट हो सकता है, हम लोग डायरेक्ट उसको एलिमिनेट करके पहले वाले केस पे या जो बचा हुआ केस होगा उसको फॉलो करेंगे. नेक्स्ट, द ब्लू बॉक्स कंटेन्स वन रॉड मोर देन द बॉक्स 8. ओके, सो इट इज सेड दैट द ब्लू बॉक्स कंटेन्स वन रॉड मोर देन द बॉक्स 8, ठीक है? हम लोग इसको रख लेते हैं. एंड 4 बैम्बू स्टिक्स मोर देन बॉक्स 8. अच्छा, तो ब्लू बॉक्स जो होने वाला है उसके पास क्या रहने वाला है, उसके पास एक रॉड मोर रहने वाला है बॉक्स 8 से. बॉक्स 8 में कितना रॉड है, 2. तो इसके पास कितना होगा,
15. Or 4 bamboo sticks more. So 2 plus 4 is 6. Similarly, इधर भी हम लोग वही कर लेते हैं 3R and 6X. So the total length would be 3R मतलब 3 into 20, which is 60, and 6 S, which is 6 into 12, which is 72. So total will be 132. So 132 is the length of blue box. ठीक है, हो गया. Next, the pink box is just above the blue box. So the pink box is just above the blue box. So ये हम लोग कर दिए. The pink box contains same number of rods at box 8 and 3 bamboo sticks. अच्छा, same number of rods. अभी मैं थोड़ा जल्दी आगे चलूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए कि हाँ कैसे हम लोग स्पीड कर सकते हैं, कौन से डेटा पे कौन से जल्दी जल्दी हम लोग निकल सकते हैं, वो थोड़ा हम लोग को देखना पड़ेगा. नेक्स्ट, पिंक बॉक्स कंटेन सेम नंबर ऑफ आयरन रॉड्स एज बॉक्स 8, सेम नंबर ऑफ आयरन रॉड्स, तो मतलब दो रहने वाला है, राइट. एंड थ्री बैम्बू स्टिक्स, राइट. तो अगर दो रहता है तो मतलब कितना होगा, 2 इंटू 20 विच इज 40 एंड 3 इंटू 12 विच इज 36. So total is 76. So 76 is the length of pink box. Okay. Similarly, 76 is the length of pink box and it contains 2R and 3S. Right. Next. There are most boxes which is possible between pink and brown box. Most boxes possible within a row. मतलब दोनों जो box है वो एक ही row में सबसे दूर बैठे होंगे. तो मतलब अगर pink सबसे लेफ्ट में बैठा है या फिर सबसे राइट में बैठा है तो ब्राउन बॉक्स क्या होगा, एकदम ऑपोजिट एंड पे बैठा होगा, मतलब एकदम एक्सट्रीम लेफ्ट या राइट एंड पे बैठा होगा. तो अगर पिंक इधर है तो ब्राउन इधर होने वाला है, और फर्स्ट केस में ब्राउन इधर होने वाला है. आई होप यू कैन साइमल्टेनियसली अंडरस्टैंड बोथ दी केसेस, राइट. नेक्स्ट, व्हाइट बॉक्स इज प्लेस्ड इन बॉक्स रो 1, तो रो 1 में व्हाइट बॉक्स रहने वाला है. ये मेरे को पता है कि रो 1 में व्हाइट बॉक्स रहने वाला है, ठीक है. नेक्स्ट, द लेंथ ऑफ ब्राउन बॉक्स इज 8 मीटर ग्रेटर देन द पिंक बॉक्स. तो अगर पिंक 76 है तो ब्राउन का क्या होगा, 84 हो जाएगा, जाहिर सी बात है, राइट. नाउ अब मेरे को बताओ 84 कैसे होगा. पहले हम लोग 64 निकाले थे किसी भी लॉजिक से, राइट. वो लॉजिक हम लोग इधर भी यूज करेंगे, इधर भी अप्लाई करेंगे. तो मेरे को बोलो 84 कैसे निकाला जाएगा. 84 मतलब सिंपली टेक the rods, which is the length of 20. अगर rods लोगे, इसलिए मैंने rods लेने के लिए बोल रहा ताकि ये calculation मेरे आसान हो जाए. अगर rods लेते हो तो cases सिर्फ 4 ही बनेंगे. अगर sticks लेते हो तो 12, 24, 36, 48, फिर 60, फिर 72, फिर 84. तो मतलब देखो cases almost 7 हो गया इधर, और इधर सिर्फ 4 है. तो मतलब अगर 12 लेके चलोगे तो ऑलमोस्ट डबल केसेस लेना पड़ेगा, जो कि मेरे को जरूरत नहीं है. तो ऑलवेज हमेशा ऐसे केस में, ऐसे क्वेश्चंस में, ऐसे डेटा सेट में हमेशा ज्यादा वाला जो वैल्यू है उसको लेके मान के चलो, ताकि तुम्हारा पॉसिबिलिटी घट जाए, पॉसिबिलिटी कम हो जाए, ठीक है. अच्छा, तो अभी इसको थोड़ा इरेज कर देते हैं. ओके, नाउ अगर 20 होता है तो ये कितना होगा, 64. दूसरा वाला कितना होगा, 44. तीसरा वाला 24. चौथा वाला 4, विच इज नॉट पॉसिबल. सो हम लोग को दूसरा वाला जो कॉलम है उसमें देखते हैं कौन सा वाला चीज मल्टीपल ऑफ 12 है. अगर मल्टीपल ऑफ 12 है उसको रखेंगे, जो मल्टीपल ऑफ 12 नहीं है उसको एलिमिनेट कर देंगे. नाउ 24 मल्टीपल ऑफ 4 है, मल्टीपल ऑफ 12 है. 44 मल्टीपल ऑफ 12 नहीं है, 64 भी नहीं है. तो मतलब अगर मेरे को 84 लाना है विद अ कॉम्बिनेशन ऑफ स्टिक्स एंड रॉड्स, so the only possible condition is 60 and 24. Now 60 matlab there has to be 3 rods and 24 matlab there has to be 2 sticks. I hope you understood this. So brown will consist of 3 rods and 2 sticks. आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है. अच्छा, तो अब इसको erase कर देते हैं. अच्छा, next. The red box is immediate before in number 2 brown box. The red box is immediate in before in number 2 brown box. So red box मतलब चौथे position पे होगा. But इधर brown box 1 position पे, तो red box को left में आना है immediate before in number.
तो अगर वन है तो ये जीरो होने वाला है, बट जीरो का कोई पॉसिबिलिटी है ही नहीं मेरे पास, तो ये वाला केस पूरा रद्द हो जाएगा, मतलब ये वाला केस हम लोग एलिमिनेट कर दे सकते हैं। ठीक है, समझ में आया होगा आपको क्यों हम लोग ने एलिमिनेट किया ये चीज को। मैं इरेज कर दूंगा अभी पहला वाला केस, ठीक है। ओके, तो अब मेरे पास बहुत ही सुनहरा मौका है इस क्वेश्चन को जल्द से जल्द रैप अप करने के लिए, क्योंकि मेरे पास सिर्फ एक ही केस बचा हुआ है, राइट। नेक्स्ट, द रेड बॉक्स कंटेन्स वन आयरन रॉड लेस देन द पिंक बॉक्स, वन आयरन रॉड लेस देन द पिंक बॉक्स। अगर पिंक बॉक्स में दो आयरन रॉड है तो रेड बॉक्स में कितना होगा, एक ही आयरन रॉड होगा, राइट। और उसके साथ क्या रहने वाला है, टू बैम्बू स्टिक्स लेस देन द ब्लू बॉक्स, टू बैम्बू स्टिक्स लेस देन द ब्लू बॉक्स। ब्लू बॉक्स में कितना है, फोर स्टिक्स है, तो इसमें कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, राइट। तो अगर चार मतलब कितना होगा, वन इंटू ट्वेंटी, फोर इंटू ट्वेल्व, तो विच इज 20 + 48, विच इज कमिंग आउट टू बी 68 meters। नाउ 68 इज द लेंथ ऑफ रेड बॉक्स, हम लोग इधर लिख दिए, ठीक है। नेक्स्ट, देर इज वन बॉक्स बिटवीन रेड एंड ऑरेंज बॉक्स, तो जाहिर सी बात है ऑरेंज को नंबर टू पे रखना है, ऑरेंज को शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, नंबर टू पे रखना है। अगर ऑरेंज नंबर टू पे रखना है, मेरे को पता भी है व्हाइट बॉक्स रो वन में रहने वाला है, और ये मेरा रो वन है, ये मेरा रो टू है, तो एक ही जगह बचा है व्हाइट बॉक्स के लिए जो कि नंबर थ्री होगा, तो ये मेरा व्हाइट बॉक्स नंबर थ्री में चला गया। सो आई हैव कंप्लीटली फिल्ड रो वन, करेक्ट। ओके, नेक्स्ट मूव, ब्लैक बॉक्स इज इमीडिएटली बिलो ऑरेंज बॉक्स, सो ब्लैक बॉक्स इज इमीडिएटली बिलो ऑरेंज बॉक्स, ठीक है। There are two boxes between black and grey box. There are two boxes between black and grey box. Again, filled up. अगर black 7 पे होता है तो grey 10 पे होगा, जाहिर सी बात है। Next, grey box does not contain 6 bamboo sticks. So I'll write this information somewhere. Grey box does not contain 6. The yellow box is just below the red box. So मतलब इधर yellow box होने वाला है। The orange box has same number of rods and sticks. Now, the orange box has same number of rods and sticks. So, X, R होने वाला है, या फिर same number of rods, sticks आप लोग ऐसे denote कर सकते हैं कि R is equal to S, right? Okay, next, the orange box has one iron rod more than white box. Okay, so the orange box has one iron rod more than the white box. So, white plus one is equal to orange, ठीक है। तो मतलब अगर व्हाइट पे x number of rods रहता है तो ऑरेंज पे कितना रहेगा, अगर व्हाइट में x number of rods रहता है तो ऑरेंज पे कितना रहेगा, x plus one rods, x plus one rods। और एक चीज पहले ही बोला गया कि ऑरेंज पे rods and sticks का रेशियो सेम है, 1:1 है, तो मतलब अगर रॉड x प्लस वन है तो स्टिक्स भी x प्लस वन होना पड़ेगा, ठीक है। आई होप यू अंडरस्टूड दिस, ठीक है। सॉरी, नेक्स्ट, द व्हाइट बॉक्स इज 20 मीटर मोर देन द लेंथ ऑफ द येलो बॉक्स। ओके, सो व्हाइट इज बेसिकली y प्लस 20, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, the length of purple box is just half the length of the white box, so length of purple box is w by 2, theek hai। Next, white box contain more iron rods than red box, to matlab ek se zyada rod white box mein rehne wala hai, theek hai, kafi simple sa baat hai। The length of row 2 is 16 meter less than the length of row 1, so length of row 2 is 16 meter less than the length of row 1, ye mere ko डेटा दिया गया। नेक्स्ट, द लेंथ ऑफ ग्रे बॉक्स इज 48 मीटर लेस देन द लेंथ ऑफ ऑरेंज बॉक्स, सो ग्रे बॉक्स इज ऑरेंज बॉक्स माइनस 48। इन रो 2 3 बॉक्सेस कंटेन सेम नंबर ऑफ आयरन रॉड्स, ठीक है। सो रो 2 में 3 बॉक्सेस को सेम नंबर ऑफ
सेम आयरन रॉड्स, सेम आयरन रॉड्स या फिर सेम रॉड्स भी लिख सकते हैं, सिर्फ आर लिख दो वही जरूरी है, ठीक है। तो ये भी मेरे को पता है, तो मेरे पास डेटा अभी फुल हो चुका है, तो इसी डेटा के बेसिस पे हम लोग पूरा ये सेट बनाएंगे। अच्छा अभी एक चीज मेरे को बताओ, पर्पल बॉक्स कौन सा वाला होने हो सकता है? नंबर वन हो चुका है, टू हो चुका है, थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन नाइन एंड टेन, दीज आर डन। सो पर्पल बॉक्स विल ओनली बी बॉक्स नंबर एट, ठीक है। तो पर्पल बॉक्स हम लोग इस पे डाल दिए, बॉक्स नंबर एट पे। नाउ इट इज सेड दैट द पर्पल बॉक्स इज हाफ द लेंथ ऑफ द व्हाइट बॉक्स। तो अगर पर्पल बॉक्स 68 है तो व्हाइट बॉक्स क्या हो जाएगा? 64 है पर्पल बॉक्स, तो व्हाइट बॉक्स क्या हो जाएगा? 128 मीटर। सो आई एम राइटिंग दिस टू बी 128 मीटर। सिंपल इक्वेशन पे फॉलो करेंगे, ये अगर 64 है W बाई टू, तो W का वैल्यू क्या होगा? 128। बहुत ही सिंपल है। नाउ अगेन मूविंग बैक टू आर ओरिजिनल कॉन्सेप्ट, क्या हम लोग का ओरिजिनल कॉन्सेप्ट था? 128 को कैसे हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। अगेन विल ट्राई टू फिगर आउट सम मेथड। तो 128 मतलब हम लोग लेंगे 20, 40, 60, 80, 100 और 120। 120 होगा तो ये 8 होगा, पॉसिबल नहीं है। ये 28 होगा, ये भी पॉसिबल नहीं है। ये होगा आपका 48, पॉसिबल हो सकता है। ये होगा आपका 68, पॉसिबल नहीं है। ये होगा आपका 88, ये भी पॉसिबल नहीं है। 20 अगर होता है तो ये 108 है, ये पॉसिबल है। तो क्या क्या पॉसिबिलिटी है? 20 और 108 एंड 80 एंड 48। तो अगर 20 होता है तो क्या होगा इस केस में? 1 रॉड प्लस 9 स्टिक्स, और इस केस में क्या होगा? 4 रॉड प्लस 4 स्टिक्स, राइट। नाउ इधर बोला गया कि व्हाइट बॉक्स में रेड, इट इज सेड दैट इन व्हाइट बॉक्स contains more iron rods than red box. तो अगर red box में 1 iron rod है तो white box में 1 से ज्यादा होने वाला है। तो ये मेरा situation cancel हो जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर तो ज्यादा नहीं हो रहा है, सिर्फ एक ही हो रहा है। तो मेरा possibility क्या होगा? 4 rods and 4 sticks. So white box में क्या हो जाएगा? 4 rods plus 4 sticks. ठीक है, बहुत ही simple सा चीज है, आप लोग समझ गए होंगे, right? अच्छा अभी थोड़ा ये इरेज कर देते हैं ताकि बोर्ड थोड़ा हम लोग को क्लियर हो जाए। ओके सो दिस कंडीशन इज डन, सो आई इरेज द कंडीशन वंस आई एम डन विथ एवरीथिंग, ठीक है। अच्छा और क्या इरेज कर सकते हैं? और तो कुछ इरेज नहीं कर सकते। ओके ठीक है। अच्छा नेक्स्ट डेटा क्या बोल रहा है? यहां पर मेरे को पता है कि व्हाइट बॉक्स प्लस 1 नंबर ऑफ रॉड्स विल बी देयर इन ऑरेंज रॉड्स। तो मतलब क्या बोला गया था पहले ही कि बोला गया था व्हाइट बॉक्स में जितना रॉड होने वाला है उससे एक ज्यादा रॉड ऑरेंज बॉक्स में रहने वाला है, और ऑरेंज बॉक्स में रॉड और स्टिक का रेशियो पूरा हम लोग का सेम है। तो व्हाइट बॉक्स में कितना रॉड है? 4 रॉड है। तो ऑरेंज बॉक्स में कितना रहना है? प्लस 1, तो मतलब 5 रॉड्स एंड देयर हैज टू बी 5 स्टिक्स। तो इधर हम लोग लिख देते हैं 5 रॉड्स प्लस 5 स्टिक्स, राइट। सो 5 रॉड्स का क्या हो जाएगा वैल्यू? 100, और 5 स्टिक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा? 60। सो इट वुड बी 160 मीटर इन लेंथ, ठीक है। आई होप ये सबको समझ में आया होगा। सो दिस इज बेसिकली 160 मीटर इन लेंथ, ठीक है। थोड़ा शायद क्लमजी हो सकता है, बट आप लोग अगर शुरू से फॉलो कर रहे हैं तो ये समझ में आया होगा आपको, ठीक है। अच्छा इसको इरेज कर देते हैं फिर। अच्छा दूसरा इरेज कर, ओके। अच्छा एक और बहुत ही महत्वपूर्ण चीज बोला गया कि व्हाइट बॉक्स का जो लेंथ है वो येलो बॉक्स से 20 ज्यादा है। तो व्हाइट बॉक्स अगर 128 है तो येलो क्या हो जाएगा? 108। नाउ अगेन कमिंग बैक टू माय थंब रूल, हाउ टू मेक 108,
Now I should not be facing any kind of problem making 108. Okay. So the only possibility, I'm not explaining this again. So only possibility is 60 and 48. 60 matlab 3 rods, 48 matlab 4 sticks. Okay. So yellow would consist of 3 rods plus 4 sticks. Okay. काफी सिंपल सा है. फिर से मैं इरेज कर देता हूं. अगर किसी भी बंदे को दिक्कत हो रहा होगा तो शायद आप वीडियो पॉज करके एक और बार देख सकते हैं, या फिर वीडियो को थोड़ा बैकवर्ड जाके भी देख सकते हैं. ठीक है, नेक्स्ट. अच्छा, एक और चीज बोला गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट सा चीज, कि रो वन जो है उससे अगर हम लोग 16 माइनस करेंगे तो मेरे को टोटल लेंथ ऑफ रो टू मिलेगा. तो आइए रो वन का टोटल वैल्यू निकाल लेते हैं, क्योंकि रो वन का पूरा मेरे को लेंथ पता है, सारा चीज रो वन का मेरे को पता है. तो अभी रो वन का टोटल निकाल लेते हैं. सो वी हैव 76 + 160 + 128 + 68 + 84, राइट? सो दिस इज द टोटल लेंथ ऑफ रो वन. नाउ इफ यू एड इट, व्हाट इज द टोटल वैल्यू? If you add this entire thing, what is the total value? It is coming out to be 516. So row 1 ka length kya ho jayega? 516. So zahir si baat hai, row 2 ka length kya ho jayega? 16 kam matlab 500. Theek hai, aapko ye samajh mein aaya hoga, 16 kam 500. To mera ye wala bhi data ho chuka hai. Ab नेक्स्ट जो डेटा क्या बचा हुआ है, हम लोग ये भी थोड़ा इरेज कर देते हैं. ओके, नेक्स्ट जो डेटा बचा हुआ है वो है ग्रे जो है वो ऑरेंज से 48 कम है. ग्रे जो है वो ऑरेंज से 48 कम है. तो मतलब ऑरेंज अगर 160 है यहां पर, तो ग्रे का वैल्यू क्या आ जाएगा? 112 मीटर. नाउ अगेन कमिंग बैक टू अवर थंब रूल ऑफ मेकिंग 20, 40, 60, 80, 100. अगर 100 रहेगा तो 12 हो सकता है, 80 रहेगा तो 32 पॉसिबल ही नहीं है, 52 पॉसिबल नहीं है, 62 अगेन पॉसिबल नहीं है, फिर क्या रहेगा 92 भी पॉसिबल नहीं है. सो व्हाट इज द ओनली पॉसिबिलिटी? 112. 100 मतलब 5 रॉड्स एंड 12 मतलब 1 स्टिक. तो ग्रे का वैल्यू क्या हो जाएगा? 5 रॉड्स प्लस 1 स्टिक. और इधर मेरे को और एक डेटा बोला गया था कि ग्रे रॉड्स डज नॉट कंटेन, मतलब ग्रे बॉक्स डज नॉट कंटेन 6 स्टिक्स. तो एज पर माय डेटा, ग्रे इज नॉट कंटेनिंग 6 स्टिक्स, इट इज कंटेनिंग ओनली 1 स्टिक. सो बेसिकली दिस स्टेटमेंट इज अ रिडंडेंट स्टेटमेंट. तो ये मेरे को चाहिए ही नहीं था. तो हरेक कोई सेट में ऐसा कोई भी ऐसा ऐसा कुछ कुछ लाइन रहेगा, ऐसा कुछ कुछ डेटा पॉइंट्स रहेगा जो आपको इररिलेवेंट रहेगा, रिडंडेंट रहेगा. तो उसको हम लोग को निकालना एक आर्ट है, एक कला है. तो ये आप जब जितना प्रैक्टिस करेंगे, जितना अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे और जितना नंबर ऑफ पजल्स प्रैक्टिस करेंगे, तभी भी आपको ये आर्ट समझ में आया होगा, या फिर आप उस आर्ट को अप्लाई कर पाएंगे जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे. ठीक है, so it's very very important for us to understand this concept or this practice of solving questions, so that we understand which statements are relevant and which are not. ठीक है, so let us try to erase this. Okay, ये भी erase कर देते हैं. Great. अच्छा, अब हम लोग क्वेश्चन का और ये पूरा सेट का आखिरी पड़ाव पे आ गए. आखिरी पड़ाव में क्या है, ये टोटल क्या है? 500 है. ब्लू का लेंथ मेरे को पता है, पर्पल का लेंथ पता है, येलो का लेंथ पता है, ग्रे का लेंथ पता है. तो अगर हम लोग ये 500 से ये पूरा हम लोग ऐड करके अगर माइनस कर देते तो मेरे को ब्लैक का लेंथ पता हो जाएगा, या फिर हम लोग कैलकुलेट कर पाएंगे. तो ऐसे ही हम लोग ब्लैक का लेंथ कैलकुलेट कर पाएंगे, और ब्लैक का लेंथ कितना आएगा हम लोग के पास? 84 आएगा, अगर आप लोग ये कैलकुलेट करते हैं तो. तो 84 मतलब अगेन क्या होगा? 84 ऑलरेडी हम लोग निकाले हैं ब्राउन के वक्त. तो 84 का वैल्यू क्या हो जाएगा? 3R एंड
2s. That is done. So my entire set is complete. Again, I'll show you another redundant statement which is given to us. Wo kya hai? Row 2 mein, 3 boxes mein, same number of rods hai. Row 2 mein, 3 boxes mein, same number of rods hai. Exam last wala dekhiye. Last wala sentence. Ye bhi redundant hai. Kyunki 3 rods to hai hi bhai. 3 rods तो है ही, मेरे को पता है वो ऐसे भी निकलने वाला है। अगर आप नहीं भी ये स्टेटमेंट दोगे तभी भी मैं ये निकाल पाऊंगा। अगर मेरे को आप ये स्टेटमेंट नहीं दोगे तभी भी मैं आपको यही सलूशन देने वाला हूं, राइट? सो अगर आप मेरे को ये वाला स्टेटमेंट भी नहीं देते हो तभी भी मैं ये सलूशन निकाल पाऊंगा। तो these are the two statements or two data sets which were not relevant, which were redundant. So you should understand, or you should, this will come with practice only. So you should be able to understand which statements are relevant and which are not, so that you don't mess up the entire set thinking or like overdoing on those statements. Okay? So ye mera pura set solved ho gaya. So this is the solved set. If you have any queries whatsoever, just write in the comment box or email us at the email ID mentioned right here. And please do subscribe to our channel, because like and subscribe is very, very important for us, so that we get motivated to post new videos and share our experience and the question set, so that you be able to become a banker in this year, 2019. So happy learning, guys. All the best. Signing off.